शेखर मेरे पास है बजाज की DS6 1000 वाट में, ये मैं बिल्कुल तुम्हें दूंगा फ्री। आज मेरे एक सवाल का जवाब देना है, ठीक है। एक बर्तन में 8 किलो, कोई भी सामान XYZ अपने दिमाग में सोच लो, ठीक है। मेरे पास एक 2 बर्तन और हैं, एक 5 किलो का, एक 3 किलो का, ठीक है। अब तुमको जो 8 किलो वाला जो सामान है वो दोनों बर्तन में डिवाइड करना है। कैसे करोगे? मैं आपको दूंगा बजाज की 1000 वाट की प्रेस बिल्कुल फ्री, अगर आप मेरे सवाल का सही से जवाब देते हो। बताओ। सर मुझे तो नहीं पता। ठीक है दोस्तों, अगर आपको किसी को पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू।